रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम काढ़ा बनाने जा रही हूँ। तो हमको जुकाम हुआ है तो हम इंडक्शन पे पानी रख दिया। हम 1 गिलास पानी लिए हैं। तो पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे फिर जिससे हमको काढ़ा बनाना है जो डाल के। तो पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें हम डालेंगे 3 लौंग है, दालचीनी है और काली मिर्च है, उसको हम कूट लिए हैं। अदरक का 1 टुकड़ा है, उसको हम छील के कूट लिए हैं। तो इसको डाल देंगे हम। उसके बाद ये है थोड़ा सा चाय पत्ती और हल्दी और नमक। नमक भी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है। अब 2 तेज पत्ते हैं, इसमें हम डाल देंगे। अब हम इसको पकाएंगे, खूब खौलाएंगे। ये देखिए आप लोग, उबाल आ रहा है इसमें काढ़े में। इसको हम चला देंगे। इसको इतना पकाना है हमको कि इसका अरक उतर आए। जो लौंग है, दालचीनी है, तेज़पत्ता है, अदरक है, हल्दी है, नमक है और क्या नाम है, चाय पत्ती है। चाय पत्ती के अरक, सबके अरक उतर जाएगा। वो थोड़ी देर इसको पकाना है खूब। तो इसमें हम थोड़ा सा गुड़ डाल देंगे मीठा के लिए। गुड़ बहुत फ़ायदा करता है जुकाम में। तो अब इसको आप बनाइए। दिन भर में 2 बार 3 बार हम पिएंगे, आप भी पिएं तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी फ़ायदा करेगा। दवा से ज़्यादा ये फ़ायदा करता है काढ़ा। और आजकल ऐसा जुकाम हो रहा है, बस गला गलने लगता है और नाक नहीं बह रही है, जकड़न बहुत ज़्यादा हो रही है। तो आप लोग काढ़ा बनाइए, ज़रूर पीजिए। ये देखिए आप लोग, काढ़ा हमारा बन के तैयार हो गया है। अब हम इंडक्शन बंद कर देते हैं और आपको कप में छान के दिखाते हैं। ये देखिए आप लोग, हम छन्नी से छान लिए हैं। ये देखिए, पीने में थोड़ा कड़वा लगता है लेकिन बहुत फ़ायदा करता है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा और दिन भर में 3 बार 2 बार ज़रूर पिए और रात में सोते वक्त पिए। और अल्हम्दुलिल्लाह बन के बहुत अच्छा तैयार हुआ है। तो आप लोग काढ़ा ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर पीजिएगा, बहुत फ़ायदा करता है। और हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और अपना लोग के ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।